आपण लिगली देऊ शिवसेनेच्या नेत्यांना त्रास द्यायचं कुठेतरी षडयंत्र आखलं जातं असं म्हणावं कारण बऱ्याच नेत्यांना अशा पद्धतीने नोटीस जाणार अशी काय माहिती काही लोकांची कुठे आहे परंतु त्यांना आपण समर्थपणे उत्तर देऊ आताच नोटीस येते म्हणजे आता प्रकरण बाहेर काढल्यानंतर नोटीस येते नाही असं काही नसतं सरकार सरकारचं काम करतंय यंत्रणा यंत्रणेचं काम करत मला त्यांच्यावर कोणतंही ऑब्जेक्शन नाही तुमच्या कुठल्या प्रकारचा दबाव आहे का माझ्यावर कोणत्याही प्रकारचा दबाव नाही आणि कोणी दबाव टाकायचा प्रयत्न सुद्धा करत नाही म्हणून त्याची चिंता करू आयकर विभाग देखि आयकर विभाग जो होता है, वो हर किसी की छाननी करता है मेरे, मुझे नोटिस आई है श्रीकांत सिद्धेश नोटिस आई है और किसी को नोटिस आती होगी तो इसका इसके मायने अपन ने गवर्नमेंट को वो आयकर विभाग को अपना जवाब देना यह लाजमी है नौ तारीख को मेरे को जवाब देने के लिए कहा था मैंने उनसे टाइम मांगा है उसका अच्छा जवाब हम देंगे कोई भी इंक्वायरी रहे तो हम हमेशा कहते हैं उसको फेस करना चाहिए तुम उसके ऊपर ऐसा राजकीय कोई है? किसी ने दबाव डाला है कोई जानबूझ के आपको नोटिस निकाल रहा है ऐसे समझने की कोई बात नहीं है ना आप उसका जवाब दो आयकर विभाग देखेगा और वो जो भी कार्रवाई करेगा करेगा उसको फेस करना पड़ेगा दबाने की कोशिश की को जा रही है सरकार देखो शिवसेना को दबाने की कोशिश की जा रही है ऐसा मैं नहीं कहूँगा लेकिन ऐसा वर्ग जो से आ रही मुख्यमंत्री मुझे लगता है वो एजेंसी अपना काम कर रही है नगर का एक का एक भ्रष्टाचार मामला सामने आया करके जो योजना है जो आदिवासी छात्रों के लिए होती है उसके खिलाफ अब आवाज उठ रही है खास करके अतुल साहब जो आपके मंत्री है उनके विभाग में ज्यादातर भ्रष्टाचार हो रहा है नहीं ऐसा कोई भ्रष्टाचार हुआ तो उसकी उसकी जानकारी मुझे नहीं है लेकिन वो मंत्री साहब है वो उसके बाद घर भी मिले तो कोई निर्णय लेकर तो नहीं है है जरूरत नहीं संजय राउत ये कह रहे हैं कि अब इंडिया नहीं है। इंडिया ब्लॉक नहीं नहीं तो की तो वो कभी ना महाविकास आघाड़ी के साथ रहे ना महाविकास आघाड़ी उनके साथ रही है तो इंडिया आगाड़ी का सवाल ही नहीं आता अब शायद मुझे लगता है कि आने वाले समय में उनकी जो जो अलायंस थी जो कांग्रेस वाले जो शरद पवार साहब की राष्ट्रवादी वो जो साथी थी वो अब नहीं रहे धनाज पाटील आरोप करताय तुमच्यावर की कोणबी ज्या प्रमाणपत्र आहे टाकून त्यांना जे कायदेशीर आहेत ते निश्चित आम्ही त्यांना वितरित करण्याचा प्रयत्न करतो आणि आनंदाची बाब अशी आहे की त्यांच्या समोरच त्यांनी काही लोकांनी जी तक्रार केलं होता त्याचा निपटारा सुद्धा मी केला याची कल्पना धनाज पाटलांना आहे